आज तीसरा दिन है यहाँ मैड्रिड में बर्फ़बारी का। कल सारा दिन और कल सारी रात जो है वो बर्फ़बारी होती रही है। उसका हाल रिज़ल्ट आप आज देख लेंगे। सब कुछ मार्केट्स वगैरह सब बंद हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बंद है। और गली में जनाब ये देखें आप, तकरीबन 3-4 फुट बर्फ़ जो है वो खड़ी हुई है और लोग जो है वो इंजॉय कर रहे हैं छुट्टी, क्योंकि तकरीबन काम से भी मेरे ख्याल में सबकी छुट्टी है। ये देखें आप, ट्रांसपोर्ट बंद होने की वजह से। और जनाबे वाला आज भी तकरीबन सारा दिन ही रहेगी बर्फ़बारी, कल कुछ कम होगी। ये देखें आप, मोटरसाइकिल और गाड़ी का हाल देखें आप। ये गली का हाल देखें आप। और आप मुझे भी देख लें थोड़ा सा।